सर्दी जुकाम होने के लक्षण, उसके कारण एवं सर्दी जुकाम का घरेलू इलाज। सर्दी जुकाम बड़ी ही आम समस्या है। सर्दी जुकाम एक ऐसी समस्या है जो मौसम बदलते ही वायरल हो जाती है। सर्दियों के मौसम में अक्सर लोगों को सर्दी जुकाम का सामना करना पड़ता है। मौसम के बदलने से हमारे शरीर पर काफी असर पड़ता है। अगर हम पहले ही इसकी पूरी तरीके से तैयारी कर ले तो किसी भी बीमारी का असर हम पर ज्यादा नहीं होता। तो आइए जानते हैं सर्दी जुकाम का घरेलू इलाज हम कैसे कर सकते हैं। सर्दी जुकाम का घरेलू इलाज नंबर 1, लहसुन करें। सर्दी जुकाम का घरेलू इलाज। लहसुन में एक रसायन पाया जाता है जो कि एंटीवायरल होता है। लहसुन वायरल बीमारी को खत्म करने में सहायता करता है। इसके इस्तेमाल के लिए आपको लहसुन को भूनकर खाना होगा, या फिर आप चाहे तो लहसुन का सूप बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। ऐसा करने से आपको जुकाम से राहत मिलेगी। नंबर 2, तुलसी की चाय का करें सेवन। तुलसी हमारे शरीर के लिए अत्यंत ही लाभकारी होती है। तुलसी में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं जो जुकाम से लड़ने में रोगी की सहायता करते हैं। जिन भी व्यक्ति को जुकाम हो उसे तुलसी की चाय का सेवन करना चाहिए। तुलसी की चाय जुकाम को बहुत जल्द ही ठीक कर देती है। नंबर 3, नींबू और शहद वाली चाय। जुकाम होने पर आप चाय में नींबू और शहद डालकर इसका प्रयोग कर सकते हैं। ध्यान रहे नींबू वाली चाय में दूध ना डालें, ऐसा करने से आपकी चाय फट सकती है। पानी में चाय पत्ती, नींबू और शहद, यह 3 चीजें ही होनी चाहिए।